बच्चों, मैं प्रतिभा मिश्रा अपने हिंदी विशेष यूट्यूब चैनल से आप सभी प्यारे बच्चों के लिए कक्षा 6ठी के नदी कंधे पर कविता से अवगत कराना चाहती हूँ। बच्चों, यह कविता कल्पना पर आधारित है। कवि कल्पना करते हैं कि यदि हम नदी को कंधे पर उठाकर अपने घर ले आते तो कैसा आनंद आता। तो आइए बच्चों, नदी कंधे पर कविता के सभी अंशों को हम यहाँ पर अच्छी तरह से समझ लेते हैं। यदि हमारे बस में होता नदी उठाकर घर ले आते, अपने घर के ठीक सामने उसको हम हर रोज बहाते। बच्चों, इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि यदि हमारा वश चलता तो हम नदी को उठाकर अपने घर ले आते और रोज अपने घर के सामने उसे बहाते। कूद कूद कर उछल उछल कर हम मित्रों के साथ नहाते, कभी तैरते कभी डूबते, इतराते गाते मस्ताते। नदी आई है आओ नहाने, आमंत्रित सबको करवाते, सभी उपस्थित भद्रजनों का नदियों से परिचय करवाते। बच्चों, इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि हम कभी नदी में देर तक तैरते, कभी डुबकियां लगाते, कभी पानी की सतह पर आ जाते, खूब मस्ती करते, गाना गाते, अपने सभी परिचितों को आमंत्रित करते और करवाते कि नदी मेरे घर के पास आ गई है, सब लोग नहाने चलो। जितने भी लोग हमारे बुलाने पर आते, हम सभी सज्जनों का नदी से परिचय करवाते। यदि हमारे मन में आता झटपट नदी पार कर जाते, खड़े खड़े उस पार नदी के मम्मी मम्मी हम चिल्लाते। शाम ढले फिर नदी उठाकर अपने कंधे पर रखवाते, लाए जहाँ से थे हम उसको जाकर उसे वहीं रख आते। बच्चों, अपनी इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि जब कभी हमारे मन में नदी को पार करने का विचार आता तो हम तुरंत नदी पार कर लेते। तब हम नदी के दूसरी ओर खड़े होकर जोर जोर से माँ को आवाज लगाते। कैसे? मम्मी मम्मी करके खूब चिल्लाते। जब शाम रात में बदलने लगती तब हम मित्रों की यानी कि दोस्तों की सहायता से नदी को अपने कंधे पर रखवाते और वहीं ले जाकर उसे रख आते जहां से हमने उसे लाया था। नदी कंधे पर कविता से मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए कुछ कठिन शब्द प्रस्तुत किए हैं, तो बच्चों इसे भी ध्यान से देख लीजिए। नदी सरिता, शाम संध्या का समय, नहाते स्नान करना, तैरते तैरना, आमंत्रित निमंत्रित अथवा न्योता दिया हुआ, भद्रजन जिसका अर्थ होता है श्रेष्ठ पुरुष, परिचय पहचान, झटपट यथा शीघ्र। तो बच्चों, यदि मेरी यह छोटी सी कोशिश आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए और अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिए। धन्यवाद।